long, director Bottleneck Engineering Solutions. And since June 2021, last I am affiliated with 3D Educators and instructing here HVAC classes. As you all know that the following session is comprises on two main course. Number one is HVAC level 1, in which we cover the fundamentals of the HVAC, basic principles of the cooling load, the terminologies by Ashries, and we will perform the cooling load on using Carrier HAP program. And in level 2, we will be covering waste heat recovery system, how to calculate the engine potentials, how to find out the hot water chillers calculations. We will do the practically, I will demonstrate the, all those calculations in the level 2. Apart from that, we will find out how to prepare a BOQ, how to do the cost comparison between chillers, how to make a cost product comparisons between the chillers. And there are one of the most important thing in present day is the operational cost. When you are going to finalize some equipment, the main thing is that you have to prepare the operational cost, which the service providers tends to do, but the most important is that you must have the knowledge about it, that how much you are the product you are getting or the product you are gaining is going to cost you for your liable operations. So that in certain level 2, we will cover the waste heat recovery, cogeneration, trigenerations, working on exhaust fired chillers, finding out hot water, finding out steam fired chillers, studying about the VRF system, studying about the centrifugal chillers and all those. Well, now coming to my experience, I am graduated from NET University and I have done Masters in Project Management. I am trained from LG Air Conditioning Academy, South Korea, Seoul. And overall, my experience is about 7 years, and now since last 1.5 year I am doing my own business, and beside that I am providing consultancy in the field of HVAC. So there are 4 participants over here. One by one I would request you to introduce, give a short briefing about yourself and just cover it into 2 to 3 minutes, then we will go for the starting of the classes. Starting from Mr. Shankar Lal, please communicate why you are here and what is your professional background, all this. Hello, I am Shankar Lal. I am graduated from Mehran University, Jamshor. Currently, I am working as Compass Pakistan Karachi as a process engineer. Where you are working? Working at Compass Pakistan, a flexible packaging company. And what is your job description there? Job description, I am working as a process engineer to handle all the requirement like process and sometimes we use chillers, heaters. It is our domain. What chiller do you have came across for the operation? We have different purpose use heater for the temperature requirement on the machine. So we maintain the temperature if we face many problems due to temperatures. So we maintain it and chillers and heaters. So what kind of chiller are there in your organization? Electric chiller and which brand, can you please explain a little bit? We have electrical brand chiller heaters and brand different I will use. It is a with machine synchronized from Nord Mechanica Group machine. Okay, thank you so much, Mr. Shankar Lal, for introducing yourself. Mr.
Tanwari, yes, please. I am Shahzadutarn Tavri. I am a senior assistant manager utilities at Aisha Steel Mills. We have chillers like gas fired absorption chillers, compression chillers, cooling towers, and boilers. All these things we are working in Aisha Steel Mill. In Aisha Steel Mill, you have Century chillers, if I'm not wrong. Absorption yeah, Century. Yes. Century chillers, yes. Yes, I know, and those Century chillers have won the case against LG back 5 to 6 years ago, right? Sorry. The Century chiller won the case of the project in Aisha Steel Mill against LG back 6 to 7 years ago. So actually, I have joined Aisha Steel Mill for 5 years before, so I don't remember that. Vahid Rizvi Saab is the consultant, right? I don't know him, but now it's from Mohatta Century Chillers. The vendor is Mohatta. Yeah, from Mohatta Century Chiller. Yes, I know. How the Century gas? There is no gas. How you are running the Century Chiller, absorption chiller? So its gas consumption is very low, and the moderated advanced Century Chillers, their COP is somehow better than the previous one. Their heat consumption is very low, because they use auxiliaries, heat exchangers to recover the heat. It's so about 30-40 meter cube per hour gas consumption for the chiller. Very great, very wonderful to hear about it. That's wonderful that someone is from the field of the absorption air and is good to know, and you will be getting the benefit in level 2 as well, because we will be finding out the calculations of the COPs, we will be finding out the calculation for the hot water chiller. Do you have any experience on working on the waste heat recovery chiller? Do you have any idea about how to calculate the potential from the engine hot water and converting into the chillings? Do you have any idea? Have you worked it on before or not? No, sir. I have somehow okay. heard, but not experience about no, it. No issues at all. Inshallah, you will be learning a lot from this course as well. And wish you all the best and thank you so much. Yes, please, Mr. Hassan Ali. Yes, Mr. Hassan Ali. What he's saying, sir, I can't open that mic. Right. Okay, Mr. Hassan Ali has a mic issue. He may write his introduction here in the chat box. And Mr. Hassan Iqbal has rejoined. Mr. Hassan Iqbal, please introduce yourself. Assalamu alaikum sir, can you hear me? Ji, walaikum assalam, I can hear you. Yes, please. First of all, assalamu alaikum to all of you. I am graduated from Osman Institute of Technology in 2021. My domain is electrical engineering in the major field of power. So right now I am working in Technology Links Private Limited in the renewable field. So basically, I'm the project engineer and I'm new in the HVAC system. Okay. So I have no such background for the HVAC system. No problem. So, yes. Okay. No issues at all. We would be taking all the classes from the very basics, and I will be briefing all the things. Yes, inshallah. And definitely I will be taking all of you on one page. Sir? You can just get this listening. Yes, please. Can you hear me properly right now? Ji. Let okay. me. Okay. Sorry for the interruption. So, sir, can I introduce myself? Please introduce. Okay. So, my name is Seed Hassan Ali,
and currently I'm BE. I've done BE mechanical from DHSFI University, right? And my current occupation is a training engineer, design engineer in Sasa Metal Industries, which is currently working from with. From where have you done your engineering? Sir, from DHSFI University. Okay, DHSFI University, right? So Hasan Ali, you are working with Sasa Metals. So is the Sasa Metals are specialized in fans and fan blowers and ventilation system? Yes. So how about your expertise on the ventilation system? Sir, Alhamdulillah, I feel that while working with them for 3 months, I have learned a lot. And we're doing certain calculations for AHU coils, like chill water coils, and calculating the static pressure and CFM for certain projects. So I'm good over there. So you would be having an understanding about this course as well, and it would be very much working on the hourly analysis program, can taking out the cooling load, finding out the building potentials. It would be very easy for you as well, and you will be getting and picking up the things on very fast skill and shares. My basic purpose was to join this course to understand what are the cooling loads, to get the help to design the AHU coils, like chill water coils, heat coils, and direct suspension coils. Yes, definitely. This course is not specified to the HU's coil or the chill water FCU's coil. This is all about the generic calculation. It is a very specified, like at the massive scale, you can find out the building output. This is all about the things that finding out the like AHU and FCUs are the, yes, they are the part, but they are the integral part of the cooling load calculation. But before getting into that, you have to find out the massive load, you have to find out the building load, you have to find out the areas load, and then coming to the point and you are getting the and with the data reference, you have to find out some output sources. Either you want to go for the package unit, either you want to go for the VRF system, either you want to go for the chiller system. So these are the segments. And then it comes towards the secondary part, that whether the chill water piping is to be connected with the FCUs, or if there is going to be any duct system and duct is connected with to be air handling units. And finding out those air handling units, if you are getting out the capacities over there, 20-ton capacities or 50-ton capacities, then it correlates with the selection sites. Then those selections are being done with the selections companies, like there are Boreas, like there are Trained, like there are York, and there are many other carrier air handling units. They have own selections office. Of course, Sasa is also providing the HUs in the market. They must have their own selection software as well, and that will be getting into that, finding out those coil size and that filter selections and where to find to that all carry forward, and that all the things are later on. But this is the things you are getting, would be getting from here, inshallah Aziz, will give you a specific idea that you won't have to be finding out anywhere from the consultant as well. So I'm going to give you and sharing the knowledge in these two levels with all my efforts, and what I have just get it out, and I will just put it, the transfer it to you, inshallah Aziz, and you will be finding all the things at very specified scale, inshallah. Thank you very much. Thank you very much. You are most welcome. And Mr. Shehbaz has joined, and Mr. Shehbaz is already from the previous batch, and he has already done level 2 with us. And Mr. Shehbaz has been with us from since last for 2 months, and now he has joined level 1. Mr. Shehbaz, I would like you to please introduce to the class just with a short brief, so I may continue ahead and start our lectures for today. Assalamu alaikum, sir. Thank you. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, Allah ka shukar hai sir. Aap jaise jis zaban mein aap bole sir, us zaban mein acha lagega. Aap jis zaban mein bataye apna introduction. Ji sir, main urdu mein hi bolunga zyada tar. Achhi baat hai, mujhe khushi hogi. मेरी इंग्लिश काफी कमजोर है. कोई मसला नहीं सर. ये तो
मैंने आपको दोबारा से ज्वाइन किया है, देखते हैं सर इसमें। राइट, ठीक है शहबाज साहब, बस थैंक यू सो मच। और अब क्लास आज हम स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी आज की कोशिश होगी कि हम अपनी क्लास को जो है वो हम ऐसे लेके चलें कि ना हम ज़्यादा तेज़ भागें ना हम ज़्यादा स्लो रहें, हम एक मीडियोकर स्पीड के साथ काम करें, हम एक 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 मीडियम लेवल पेस के ऊपर चलें कि इसमें तमाम लोगों को उसकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग और सारी चीज़ों को वो समझ सके कि जो हम लोग टॉपिक्स पढ़ाएंगे। हम स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को लेकर चलेंगे। तो हमारा जो आज का सेशन है HVAC डिज़ाइन लेवल 1 फंडामेंटल्स लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स फंडामेंटल्स ऑफ HVAC अंडरस्टैंडिंग साइकोमेट्रिक टर्म्स उसकी चार्ट्स को रीड करना लोड कैलकुलेशंस की बेसिस लोड कैलकुलेशन न्यूमेरिक एग्जांपल एंड समरी शीट लोड कैलकुलेशन और हेल्प कॉम्प्रिहेंसिव ट्रेनिंग दिस इज द मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट ऑफ द सॉफ्टवेयर ऑफ द सिस्टम एंड देन हम लोग कुछ थोड़ा बहुत शेड्यूल्स ऑफ इक्विपमेंट्स बनाएंगे। ये थोड़ा सा एक स्पेसिफिक पार्ट है, आपको शेड्यूल बनाना मैं सिखाऊंगा कि शेड्यूल कैसे बनता है चिलर्स का लट से, उसके साथ आपका कूलिंग टावर्स का, इन सारी चीज़ों के ऊपर हम थोड़ा सा काम करेंगे। थोड़ा बहुत एशरे के हवाले से साथ साथ पढ़ते रहेंगे, इसके स्टैंडर्ड्स के ऊपर भी बात करेंगे। तो ये हमारे लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं। सो मेरी हसन, आई थिंक हसन इज हियर, जो कि थोड़ा सा इनका एक्सपीरियंस है 3 मंथ्स का। हसन अली इज फ्रॉम सासा मेटल्स एंड इज इट दैट आई हैव अ गुड कमांड विद इन 3 मंथ्स विद सासा मेटल्स। सो what is psychometric term Hasan Ali, can you please explain? ji Hasan Ali psychometric terms explain karenge. हसन अली आपकी आवाज नहीं आ रही है, प्लीज आपसे मैंने साइकोमेट्रिक टर्म के हवाले से पूछा है। आप रिजॉइन करिएगा प्लीज क्लास को, क्लास से आप ना इसको लेफ्ट करें, दोबारा रिजॉइन करें लिंक से, फिर आपका शायद प्रॉब्लम सही हो जाए। अभी आपसे बात हो रही थी ना, माइक्स कनेक्ट हो गया था। सर साइकोमेट्रिक टर्म्स आर यू आस्किंग अबाउट द वेट बल्ब टेंपरेचर, ड्राई बल्ब टेंपरेचर, ह्यूमिडिटी रेशियो, अबाउट दीस टर्म्स? सर कैन यू हियर मी? जी। अच्छा सर, बेसिकली द साइकोमेट्रिक चार्ट जो है वो हमें हेल्प करता है कि बेसिक उसके जो इंथैल्पीज होती हैं हमारे एटमॉस्फेरिक से रिलेटेड जो हमारे सिस्टम्स होते हैं, एंड वेट बल्ब, ड्राई बल्ब, स्पेसिफिक हीट, इस तरह की चीज़ों को, दो टर्म्स होते हैं इसके अंदर। लाइक आपको जो वेट बल्ब एंड ड्राई बल्ब जो होते हैं हमारे, होपफुली आप इस क्लास में सबको ये पता होगा कि वेट बल्ब एंड ड्राई बल्ब टेम्परेचर्स क्या होते हैं, राइट? तो हमें जो है वो दो स्पेसिफिक पॉइंट्स गिवन होते हैं, एक वेट बल्ब टेम्परेचर एंड ड्राई बल्ब टेम्परेचर। विद द हेल्प ऑफ बोथ द टेम्परेचर्स हम जो बाकी की स्पेसिफिकेशंस होते हैं उसमें स्पेसिफिक हीट, इंथैल्पी, ह्यूमिडिटी, रिलेटिव ह्यूमिडिटीज, ये सारे पॉइंट्स जो है हम उस टेम्परेचर से रिलेटेड उस जो है साइकोमेट्रिक चार्ट के ऊपर फाइंड करते हैं। Right, thank you. Very good understanding and have a very briefly explain. And yes, inshallah, hum thoda sa aage isko wet bulb temperature aur dry bulb temperature ke concepts se inko hum aaj ke hum clear karenge. We will see. Have you have any experience about sizing softwares, air system sizing softwares? Any experience? No, sir. Okay. So deliverables about it are would be after completion of course we would be able, it is actually you, but it is actually we
we would be able to calculate the air conditioning load of an entire building. You would be able actually. And develop load output sheets. Load output sheets, it will be automatically generated on software. Calculate equipment and plant capacities, calculating duct and pipe sizes. There are some softwares on calculation of the ducts and pipe sizing, and we will be using load duct calculator, ductulator. And preparing equipment schedule that I already have told you that we were preparing on chillers, cooling towers, schedules and how it is. And that's all about it. And then this would be developing these bases. ये बुनियादी basics होंगी जो कि आपको अगले advanced system design की तरफ लेकर जाएंगी level 2 के अंदर, जिसके अंदर हम लोग बहुत vigorously बहुत सारी चीजों को बहुत briefly हम लोग चीजों को पढ़ रहे होंगे और उसको हम समझ रहे होंगे. So HVAC system is referred to heating, ventilation and air conditioning. Heating is all about के you are getting the heat from the central heating system or from your machineries, from your VRF or from your chillers. आप उसमें अगर heating के option देते हैं तो उससे आपको heating मिलती है. That is all about. Ventilation के आपने air को exhaust करना है. Air conditioning is all about के आपने air को condition करना है, उसकी जो temperature conditions हैं उनको आप चीज change करना है. It is all about HVAC. Collectively, a system that provides comforts and maintains the condition of the space by mechanical means. That of course I said that mechanical means के दौरान आप के जरिए आप system की conditions को या इस आप उसकी environment को आप change करते हैं, उसको आप कहते हैं HVAC system. अब इसमें जो important जो चीजें हैं वो हैं आपकी temperature, humidity, air quality, air movement and air cleanliness. Means के आप filtration class डस्ट डर्ट को रिमूव करने के लिए कैसे यूज कर रहे हैं, एयर मूवमेंट में आप थ्रो वेलोसिटी क्या यूज कर रहे हैं, एयर क्वालिटी आपकी कैसी है, मॉइस्चर लेवल कैसा है, कंफर्ट जोन थर्मल आपका कैसा है. इट्स ऑल अबाउट द सेम कंटिन्यूएशन. यू मे रीड द स्लाइड दैट व्हाट वेंटिलेशन इज रेफर्ड टू, व्हाट स्टैंडर्ड्स आर बीइंग यूज्ड फॉर द वेंटिलेशन सिस्टम. And what is the indoor quality? ये reference जो है ASHRAE standard 62.1. This is the updated guide 2018 and 20 ASHRAE standard books में. इसको आप इस chapter को आप closely पढ़ सकते हैं, जो कि specified अगर आपकी field level ventilation के reference पे अगर आपको किसी भी तरीके की कोई help चाहिए होती है तो आप इस standard को follow कर सकते हैं from ASHRAE standard books. अच्छा, अगर किसी का प्लीज माइक ऑन है तो वो माइक को काइंडली ऑफ कर दो. जी अच्छा, ASHRAE गाइडलाइंस एचवीएसी स्कोप में क्या कवर होता है. नंबर वन, डिजाइन एंड डेवलपमेंट. डिजाइन एंड डेवलपमेंट की आपने उसमें पूरी परफॉर्मेंस डिजाइनिंग करनी है, लोड कैलकुलेशन करनी है. हम इस कोर्स के अंदर कोई डिजाइन का कोर्स पे तो हम वी आर नॉट ऑन दी इन डेप्थ डिजाइनिंग कि हम पाइपिंग को डिजाइन कर रहे होंगे, डिफ्यूजर्स डिजाइन कर रहे होंगे, सारी चीजें. लेकिन ये हमारी डिजाइन की जो सबसे इंपॉर्टेंट, जो सबसे फंडामेंटल जो चीज है वो है कूलिंग लोड. हम कूलिंग लोड सिस्टम को कैलकुलेट कर रहे होंगे और डिजाइन के अंदर सबसे बुनियादी जो पैरामीटर्स है उसको हम फिगर आउट कर रहे होंगे फ्रॉम ऑन बाय यूजिंग हैब. ठीक है, डेवलपमेंट उससे नेक्स्ट स्टेप नेक्स्ट फेज होता है कि आपने पाइपिंग करनी है, फिर उसके बाद आपने डक्टिंग करनी है, डिफ्यूजर्स की सिलेक्शन करनी है, आपने रूट्स निकालने हैं, सारी चीजें. दैट्स अपॉन द डिजाइनिंग एंड डेवलपमेंट. ठीक है, एनर्जी एंड एफिशिएंसी इज ऑल अबाउट के एनर्जी एफिशिएंट. आजकल दौर ही एनर्जी एफिशिएंट सॉल्यूशंस का है कि आपने बिजली की बचत करके देनी है, एनर्जी एफिशिएंट सॉल्यूशन के साथ कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन देने हैं. ये सारी चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स की अहमियत के हमारे. Manufacturing standard is all about the global standard. The equipments are following HES ke standards hain. They are following Euro class standards, STDs standards, and there are many other standards they are following. Jiski basis ke upar aapki wo points scoring hoti hai, us point scoring ki basis ke upar aapke equipment sell karne mein aapko aasani hoti hai. Same like chillers, ASHRAE ke standards ko follow karti hai. Then वो SVK standards को follow करें, and then they have inspection standards हैं, उनकी pressure vessel codes standards हैं. ये सारे standards होते हैं जो कि एक breakthrough बनते हैं उनकी आगे
प्रोसीड करने के लिए किसी भी जगह पर उनको सील करने में आसानी होती है। फिर ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस, ये ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस अगर आपकी किसी जगह पे प्रोग्राम चल रहा है तो आपका सब कुछ सारा काम हो रहा है, उसका ऑपरेशन भी चलाना होता है, आपको उसको मेंटेनेंस भी करनी होती है, ये भी अच्छी सी स्कोप का पार्ट है। टेस्टिंग एंड कमीशनिंग से मुराद ये कि आपने इक्विपमेंट लगा दिया, चला के देना है उसको, फाइनली उसको रन करके देना है, दैट इज द पार्ट ऑफ द एचवीएसी स्कोप। तो ये नीचे भी यूरोमेंट स्टैंडर्ड है, सीटीआई, एनईसी, यूएल, एचआरआई, एसमी, एनसी, एशरी, करियर, ये सारे स्टैंडर्ड्स की नीचे ब्रीफिंग भी इसके अंदर दी गई साथ में। देखने से ही आपको पता चल रहा है कि देयर आर टू टाइप ऑफ सिस्टम, यूनिटरी सिस्टम इज वन, यूनिट सिस्टम यूनिट एंड सेंट्रल सिस्टम की सेंट्रलाइज्ड आपने वन एक सेंट्रल सिस्टम आपने बना लिया है जिसका एक सेंट्रल कंट्रोल एंड कमांड है। सो How many of you experience on self-contained package unit, VRF system, DX coil and HU? I will come to the central system next, but पहले ये बताएं कि self-contained package unit पे, VRF पे और HU को भी छोड़ दें आप, VRF और self-contained package unit पे किसका experience है यहाँ? पैकेज डेसी सर हमारे यहाँ इंस्टॉल्ड हुए हुए हैं जी, पैकेज यूनिट्स जो है ऑफ डिफरेंट टन्स, 30 टन, 15 टन वी हैव इंस्टॉल्ड इन आवर इंडस्ट्री। पैकेज यूनिट्स से मुराद क्या है? पैकेज यूनिट्स दैट्स एसी व्हेन सेम वर्किंग सेम लाइक एसी बट आपके पैकेज में क्या क्या शामिल है। हमारे पैकेज में जो है वो एक प्लेट शामिल है, एक बैटरी शामिल है, एक वायरिंग शामिल है, इंस्टॉलेशन शामिल है, सप्लाई शामिल है इस पूरे पैकेज के अंदर। ये हमारा 1 किलोवाट का पैकेज है, इसकी कॉस्ट है 1.5 लाख रुपए। इस पैकेज में आपके तकरीबन 2 पंखे चलेंगे, 4 लाइटें चलेंगी और ये, तो वो पैकेज बेसिकली सेट ऑफ एंटिटीज है। तो पैकेज यूनिट भी, एयर कंडीशनिंग पैकेज यूनिट भी सेट ऑफ एंटिटी है। उसी पैकेज यूनिट के अंदर कॉयल होगी, उसी पैकेज यूनिट में रेफ्रिजरेंट होगा, उसी पैकेज यूनिट में उसका कंप्रेसर होगा, उसी पैकेज यूनिट में उसका कंट्रोलर होगा, उसी पैकेज यूनिट में उसकी जो इंटरनल जो कॉपर वर्किंग जितनी कॉपर पाइपिंग और फिर वहां से आपका जो डक्ट फ्रेम होगा या उसका डैम्पर होगा उसी पैकेज यूनिट के अंदर शामिल है। बॉक्स होगा, उस बॉक्स के अंदर ही सारी चीजें शामिल होंगी, ठीक है। इसी वजह से इसको यूनिटरी सिस्टम कहते हैं, 1 यूनिट सिस्टम। वहीं से आपकी सारी कंट्रोलिंग होती है, उसी से आपकी डक्ट चलती है, वो डक आगे आके जाके या तो डिफ्यूजर से कनेक्ट होती है या आगे आपके थ्रो फैन थ्रो लगे हुए होते हैं, इस वजह से इसको कहते हैं पैकेज यूनिट। ये है सिंपल पैकेज यूनिट। सर इसकी पैकेज इज इट सेम लाइक अ विंडो एसी बट समहाउ जी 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 यस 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 विंडो एसी जो है हमारे घर पे पहले लगे होते थे, अब तो खैर पाकिस्तान में उसका कांसेप्ट इतना नहीं है। आज भी अगर आप सऊदी अरब चले जाएं तो इस टाइम पे वहां पर सबसे ज्यादा जो चलने वाली चीज है वो पैकेज एसी है, चाहे वो अपार्टमेंट्स हो चाहे किसी भी जगह पे कुछ भी हो, आपको आपको बड़े से बड़े होटल में भी पैकेज एसी लगे हुए नजर आएंगे। उसकी रीजन ये है कि दे आर एटमॉस्फेरिक फ्रेंडली, उसके रफ एंड टफ होते हैं, चलते हैं, लॉन्ग टर्म होते हैं और ये सारी चीजें। सो ये पैकेज एसी की आपने बिल्कुल अच्छी एग्जाम्पल दी है। सेंट्रल सिस्टम में आपका वाटर साइड होता है, आपका उसके अंदर डेफिनेटली चिलर प्लांट होता है, चिलर होता है, एक बड़ा चिलर होगा और उस चिलर के साथ आपका एयर साइड पे एचयूज़ या एफयूज़ कनेक्ट होते हैं डक्ट के थ्रू या फिर पाइपिंग। नाउ ये आ गया हमारा एक सेंट्रल सिस्टम यूनिट, एयर कंडीशनिंग साइकिल वाटर साइड। अच्छा जी, बीच में हमारे पास जो चिलर है इस इलेक्ट्रिक चिलर, यहाँ पे 2 सर्किट चल रहे हैं। एक सर्किट आपका चल रहा है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, इसको आप लोग जरा गौर से सुनिएगा। लूप्स, लूप्स
आर दी सप्लाई इनपुट एंड सप्लाई आउटपुट। चिलर में लूप्स चलते हैं, पानी एक रूप में चलता है, तो एक साइड आपकी क्लोज लूप चलती है, एक साइड आपकी चल रही होती है ओपन लूप, ठीक है। एक साइड आपकी चलती है क्लोज लूप, एक साइड आपकी चलती है ओपन लूप। एक साइड पे आपका पंप कहलाता है चिल वाटर पंप, दूसरी साइड पे आपका पंप कहलाता है कूलिंग वाटर पंप। चिल वाटर पंप जो होते हैं चिलर से पानी लेके एच यूज की कॉइल में फेंकते हैं और एच यूज की कॉइल से वापस रिटर्न करके चिलर में दोबारा फेंकते हैं। यहां पर आपका जो पानी है ये चला अंदर ही अंदर गया, कॉइल से होता हुआ वापस पंप में गया, पंप से वापस चिलर में फेंका, कहीं से आपका सिस्टम से ब्रेक नहीं हुआ, तो ये क्या चल रहा है, क्लोज लूप चल रहा है, ठीक है। ओपन लूप में आपका चिलर से पानी हीटिंग साइड से कंडेंसर साइड से, ये मैं आपको बताऊंगा कि व्हाट इज कंडेंसर एंड व्हाट इज एवोपरेटर, मेनी ऑफ यू हैव द आइडिया, लेकिन एवोपरेटर का और कंडेंसर का काम क्या होता है। एवोपरेटर का काम सिंपली अभी ये है कि ये हमारा लेवल टू से रिलेटेड है, लेकिन थोड़ी सी मैं आपको इसकी बता दूं कि एवोपरेटर का काम ये होता है कि वो पानी को ठंडा करते हैं, लेकिन पानी को जब ठंडा करते हैं तो पानी अपनी हीट को कहाँ फेंकते हैं, वो हीट फेंकते कंडेंसर की साइड पर, और कंडेंसर को अपनी हीट कहाँ निकालनी होती है, डेफिनेटली कंडेंसर का पानी जब उसको हीट को निकालना होगा तो उसके लिए रिक्वायर्ड होते हैं कूलिंग टावर्स, ठीक है। कूलिंग टावर की साइजिंग कैसे होती है ये सारी चीजें वी विल सी इट नेक्स्ट लेवल इंशाल्लाह। मैं आपको ये बता दूं कि ये जो कूलिंग टावर है ये बेसिकली चिलर के जो है वो साइज के अप्रोक्सीमेटली 2 times या 1.5 times जो होते हैं वो हायर हम लोग उसकी सिलेक्शन करते हैं। नाउ ये इसका हीट जो है, अब मैं इस बात पे आ रहा हूँ कि आपका क्लोज लूप और ओपन लूप पे था, मैं ओपन लूप से वो रात के इसने इसकी कंडेंसर वाटर का पानी कूलिंग टावर के पंप में फेंका, सॉरी कंडेंसर वाटर का पानी इसने कूलिंग टावर के टॉप पे लेकर गया, यहाँ से पानी नीचे बह रहा है, ये फिल्स लगी हुई है। जब पानी नीचे बह रहा है तो यहाँ पर आपका बड़ा फैन लगा हुआ है, एग्जॉस्ट फैन, कूलिंग टावर फैन। उस कूलिंग टावर फैन का जो है वो काम ये है कि वो एवोपरेशन के अमल से, याद रखें कि एवोपरेशन का जो अमल होता है उससे आपकी क्या होती है, एंट्रोपी ड्रॉप होती है, आपकी जो पानी की जो डेंसिटी होती है वो आपकी क्या नाम होता है कम होती है, जिसके नतीजे में ये होता है कि कूलिंग अफेक्ट क्रिएट होता है। वो कूलिंग अफेक्ट क्रिएट होने की वजह से जब आप पानी नीचे फेंकते हैं तो ये दोबारा इसको ठंडे पानी को कंडेंसर की साइड पे फेंकते हैं और हीट रिजेक्शन साइकिल इस तरह से चल रहा होता है। चूंकि ये एक किसी कॉइल से पास नहीं हो रहा लेकिन इसने पानी को ब्रेक कर दिया, जब ये ब्रेक हो गया तो उसका मतलब है दिस इज एन ओपन लूप सिस्टम, ठीक है। यहाँ पे आपका लूप ब्रेक हो गया, इस वजह से इसको कहते हैं ओपन लूप सिस्टम। अपोजिट साइड पे आपका क्लोज लूप सिस्टम चल रहा है, दूसरी साइड पर आपका चल रहा होता है क्लोज लूप ओपन लूप सिस्टम। फिर आप आ जाएं एयर कंडीशनिंग वाटर साइकिल में, जिसके अंदर आपका जो है वो एयर कूल चिलर में कंडेंसर जो है वो काम कर रहा है हीटिंग का, जो कि वो सिर्फ और सिर्फ आपके कंडेंसर कॉइल्स लगी हुई है। यहाँ पर आपका कूलिंग टावर नहीं यूज, यहाँ पर आपका कोई पानी नहीं यूज हो रहा, यहाँ पर आपकी जो एयर कंडीशनिंग कंडेंसर साइड पर जो है वो हीट रिजेक्ट कर रहा है बाय मींस ऑफ कॉइल, रेफ्रिजरेंट की हीट जो है वो कॉइल्स के थ्रू पास ऑन हो रही है, और एयर चिलर के जो फैंस हैं वो उस हीट को एटमॉस्फेयर में बाहर फेंकते हैं। यहाँ पे आपका सिर्फ और सिर्फ ओपन लूप सर्किट चल रहा होता है और क्लोज लूप सर्किट चल रहा होता है। ओपन लूप में आपके पास कोई सेकेंडरी ऑब्जेक्ट नहीं है, सो एयर कूल फैंस जो हैं वो इटसेल्फ उसकी कंडेंसर की हीट को बाहर फेंक रहे होते हैं, और उसके जो एवोपरेटर्स की जो हीट है वो बाय मीन्स ऑफ कॉपर ट्यूब्स उसको हीट एक्सचेंज कर रहे होते हैं। यहाँ पर इन दो स्लाइड्स में किसी को कोई चीज अगर पूछनी हो प्लीज वन बाय वन। अस्सलाम वालेकुम सर, ये जो आपने अभी पहला सिस्टम बताया तो इसमें ये दोनों जो क्लोज और ओपन सिस्टम है ये एक साथ काम करते हैं? बिल्कुल एक साथ काम करते हैं, पैरेलल पैरेलल चल रहे होते हैं, एक साइड से हीट निकल रही है दूसरी साइड से हीट उसकी ली जा रही है। यहाँ से इससे पानी लिया इसको फेंका, जब इसने पानी लिया इसको फेंका अपनी हीट को रिजेक्ट करने के लिए, इस कंडेंसर ने इसकी हीट को यहाँ से फेंक रहा है, ये पैरेलल। अगर ये पैरेलल नहीं करेंगे तो फ्रोजन बस्ट हो जाएंगे, मशीन के ड्यूब्स फट जाएंगे। नहीं सर, कहने का मकसद ये है कि ये कूलिंग टावर की भी जरूरत क्या है यहाँ, अगर हम इसको
ओपन सर्किट बना दें, जैसे सर्किट में अभी हमने देखा है, तो फिर कूलिंग टावर की हमें जरूरत नहीं रही। कूलिंग टावर की जरूरत है क्योंकि पानी को अपनी हीट बाहर फेंकनी है, नहीं फेंकेंगे तो आपकी मशीनें फ्रोजन बस्ट हो जाएंगी, फट जाएंगी, ट्यूब फट जाएगी। आप कंडेंसर की हीट कहाँ निकालेंगे, उसको पानी के जरिए ही तो ठंडा करेंगे, उसके लिए तो हम कूलिंग टावर लगाते हैं। आप नहीं लगाएंगे, आपका आपका परफॉर्मेंस ही नहीं आएगी चिलर के ऊपर, आपका चिलर ही नहीं चलेगा। सेकंड वाले के अंदर तो ये कूलिंग टावर इस्तेमाल नहीं हुआ है, वो इलेक्ट्रिक चिलर है, वहाँ पे बॉर्डर साइड से असल में क्या, वहाँ पे जो एयर कंडीशनिंग है वहाँ पे रेफ्रिजरेंट है, एज ए रेफ्रिजरेंट वहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, या वहाँ पे R134A या R410A, यहाँ पर रेफ्रिजरेंट आपका जो है वो LIBR सॉल्यूशन है, या आपका जो है वो यहाँ पर भी आपका सॉरी यहाँ पर आपका बेसिकली साइकिल थ्रू वाटर है, वाटर चिल वाटर साइकिल है, और वहाँ पर भी आपका चिल वाटर साइकिल है, लेकिन कंडेंसर वाली जो हीट है वो आपकी यूज रिमूव हो रही है बाय मींस ऑफ एयर। तो वो दोनों में डिफरेंस सिर्फ ये है कि आप एक जगह पर क्या नाम है कूलिंग टावर से हीट रिजेक्ट कर रहे हैं, दूसरी जगह पर आप एयर से रिजेक्ट कर रहे हैं, लेकिन कैपेसिटी का डिफरेंस आता है। अब उसमें जब आपकी एयर कूल्ड साइड पर आपकी मैक्सिमम जो उसमें कैपेसिटीज आती है ना, वो अप्रॉक्सीमेटली 300 टन या 400 टन तक रेकमेंडेड, ये है कि एशरे के स्टैंडर्ड्स या एयर कंडीशनिंग के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो रिकमेंड ये करते हैं कि जहां 300 टन से ऊपर आपकी हीट जा रही है या कूलिंग लोड आप जा रही है, देन आप चिल वाटर साइड पर आ जाइए, या फिर आप क्या नाम है एयर कंडीशनिंग थ्रू वाटर साइकिल करें। उसकी रीज़न ये है कि जब आप कैपेसिटी बाय मींस ऑफ एयर से उसकी हीट रिजेक्ट करेंगे तो डेफिनेटली जो उसके फैंस चल रहे हैं उस हीट को एग्जॉस्ट करने के लिए जितना फैन कंजम्पशन कर रहा होगा उसका 70% 60% लेस एनर्जी कंजम्पशन को सेव करते हुए ये कूलिंग टावर आपकी यूटिलाइज होते हैं। ठीक है, बिल इसी वजह से आपकी इलेक्ट्रिक कंजम्पशन जब अप्रॉक्सीमेटली अगर आप कंपेयर करते हैं, फिर आप कंपैरिजन के ऊपर भी आ जाए, यही मैंने आपको बताया ना, मेरे ख्याल आप लेवल टू में ऑपरेशनल कॉस्ट कंपैरिजन करवाया था, उसका मकसद ही यही था कि सेंट्रीफ्यूगल चिलर इन विद रिस्पेक्ट ऑफ कूलिंग टावर, आप कूलिंग टावर की भी उसमें कंजम्पशन रख लें, आप चिलर की भी कंजम्पशन रख लें, आप पंप्स की भी कंजम्पशन रख लें, और उसके कंपैरिजन में उसी कैपेसिटी में लेट से कि अगर आपने 600 टन का एक सेंट्रीफ्यूगल चिलर है उसके कंपैरिजन में आप एक अकेला एयर कूल्ड चिलर लगा दें, ठीक है बराबर, और उसकी इलेक्ट्रिक कंजम्पशन को और इनकी इन तीनों वो एक अकेला चिलर और उसके साथ चिल वाटर पंप, ठीक है ये दो चीजें मायने, ठीक है, और दूसरी तरफ एक चिलर एक कूलिंग टावर एक चिल वाटर पंप एक कूलिंग टावर पंप इनकी कंजम्पशन, ये दोनों मिलाकर आपकी जो ऑपरेशनल कॉस्ट कंपैरिजन में जो डिफरेंस आता है वो आपका आता है 60-40 का रेशियो। फिर एट द एंड ये होती है कि बेनिफिट कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करें तो आपका कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस में आपको एनर्जी एफिशिएंट सॉल्यूशन की तरफ जाता है, और इसी वजह से हमने सबसे इंपॉर्टेंट अगर पीछे जाए एचवीएसी स्कोप का मेन पार्ट मैंने कहा था कि एनर्जी एफिशिएंसी, ये जो मैंने अपनी बात की है ये इसी पॉइंट से कोरिलेट किया कि दिस इज अबाउट द एनर्जी एफिशिएंसी, और एनर्जी एफिशिएंसी का मतलब ही होता है कि आप अपनी कॉस्ट के साथ साथ बिजली की बचत और एनर्जी को कहां पर सेव कर रहे हैं, ये सारा इन चीजों का मकसद है। और रही बात के डेफिनेटली यस, जब वो ये खुद स्लाइड कह रही है कि एयर कंडीशनिंग साइकिल वाटर साइड एंड एयर कंडीशनिंग साइकिल वाटर साइड, बट दूसरी साइड पर आपका जो कंडेंसर का जो काम है वो बाय मींस ऑफ फैंस आपकी हीट रिमूव कर, लेकिन मैंने अगेन यही बात बताई कि जो फैंस की जगह कूलिंग टावर की जगह फैंस ने ले ली है, और फैंस के साथ कूलिंग टावर नहीं है, पानी नहीं है फैन कंडेंसर वाली साइड पर, तो वहाँ पे कॉयल है, वो कॉयल क्या कर रहा है रेफ्रिजरेंट की जो हीट है वो एब्जॉर्ब करके हीट ट्रांसफर करते हुए जो फैन उसके चल रहे हैं एयर कूल कंडेंसर फैंस चल रहे हैं तो वो कंडेंसर फैन उसकी हीट को बाहर है, तो कंडेंसर फैंस की इतनी कंजम्पशन होती है कि जिसके अगेंस्ट में आप ये करते हैं कि फिर कहते हैं कि यार मैं कूलिंग टावर लगा लेता हूँ, कूलिंग टावर वाला सिस्टम लगा लेता हूँ, ठीक है चिल वाटर ही रहे वाटर साइकिल ही रहे बट विद कूलिंग टावर। अच्छा, अब यहाँ पर अगली चीज़ ये आती है कि
कंजम्पशन भी हमारी यस हम मानते हैं कि एनर्जी एफिशिएंट है सेंट्रीफ्यूगल चिलर या वाटर कूल्ड स्क्रू चिलर एयर कूल्ड के मुकाबले में, एब्जॉर्प्शन चिलर हॉट वाटर चिलर, तो फिर मैं बात कर रहा हूँ भी चले सिर्फ वाटर कूल्ड चिलर, इलेक्ट्रिक चिलर वर्सेज इलेक्ट्रिक चिलर, एक विद कूलिंग टावर और एक विद एयर एयर साइड एयर एयर कंडेंसर सिस्टम। लेकिन हमारा मसला ये है कि एक साइड पर वो कह रहे हैं यार एनर्जी एफिशिएंसी सब चीज़ों को देख लिया, मसला ये है कि वाटर एंड सीवरेज बोर्ड जो है ना वो पानी सप्लाई नहीं कर रहा है इंडस्ट्रियल एरिया में, पानी ही नहीं है, बस टैंकरों से पानी आ रहा है इंडस्ट्री फैक्ट्रियों में और कूलिंग टावर को चलाने के लिए आपकी पानी नहीं, क्योंकि देखिए कूलिंग टावर पे भी जब आप चलाते हैं तो उसमें भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इसमें ब्लो डाउन लॉसेस होते हैं, इसमें ड्रिफ्ट लॉसेस होते हैं, इसमें एवोपरेशन लॉसेस होते हैं, पानी को मेंटेन करने के लिए आपको तकरीबन उसको जो है वो एक साल के आपने उसमें केमिकल्स डालने हैं, सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी मामलात होते हैं। बहर जो इसमें बड़ी डिटेल में इसमें काम कर रहे होंगे उनको इसका आइडिया, हम इतनी डिटेल में नहीं जाएंगे। लेकिन मैं बात जी प्लीज सर ये सर मैं आपकी बात कर रहा हूँ। अच्छा सर मुझे जो है उसमें एक आपसे एक चीज़ कंफर्म करनी थी कि ये तो सर समझ आ गया कि एक जो सिस्टम है वो डायरेक्ट सस्पेंशन कॉइल पे काम कर रहा है और एक चिल वाटर कॉइल पे, राइट? जी जी। तो अब सर मैंने आपसे ये पूछना था कि अब जैसे हम नॉर्मली अपनी कैपेसिटी को देखते हुए टनेज को देखते हुए डिज़ाइन कर रहे होते हैं, तो सर काइंडली ये एक चीज़ आप शेयर करें कि जो डायरेक्ट सस्पेंशन कॉइल होते हैं वो आपके पास लार्ज स्पेसेस के लिए होते हैं या स्मॉल स्पेसेस के लिए, और चिल वाटर कॉइल इस तरह से मैं जानना चाह रहा हूँ, जैसे कि मुझे बहुत बड़े एरिया के लिए जो है वो सेंट्रलाइज एयर कंडीशनिंग को डिज़ाइन करना है, अब मैं प्रेफरेबल जो है वो चिल वाटर पे जाना जो है सही रहेगा या फिर डायरेक्ट सस्पेंशन वाले पे? मतलब ये होता है ना कि आप CFM से जो है वो डायरेक्ट सस्पेंशन से मुराद ये कि आप DX की बात कर रहे हैं, राइट? यस सर, यस सर। अच्छा मैं शहबाज साहब की बात का जवाब देता हूँ फिर इस पे आता हूँ। शहबाज साहब इसमें फिर यही है कि अब जहाँ पे मजबूरी है कि पानी ही नहीं मौजूद हमारे कूलिंग टावर को पानी सप्लाई करने के लिए, जैसे मेमार इंडस्ट्रियल एरिया है यहाँ पर वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की तरफ से पानी नहीं मिलता, इनको टैंकरों से पानी मिलता है और सप्लाई नहीं है, तो वहाँ पर ज्यादातर इक्विपमेंट्स आपके कूलिंग टावर जिन जिन के थे वो तो फेल हो गए, एयर कूल्ड सिस्टम ही कामयाब है, मजबूरी है, तो आपके पास यू हैव एन ऑप्शन अबाउट कि आप जा सकते। ठीक है, ओके राइट हसन अली, मैं अभी इस बात पे आता हूँ। देखिए लास्ट सिस्टम पे आप देखिए डिपेंड करता है कि आपकी आगे आपने देखे DX कहाँ इस्तेमाल होता है, पहले तो ये अंदाजा करो। DX कॉयल आपका इंटरमीडिएट मीडियम है किसके बीच में, HU के बीच में और VRF के बीच में, ठीक है? जब चिल वाटर सिस्टम पर आप जाते हैं तो जाहिर सी बात है HU और चिलर के बीच में ही आप पानी चलाएंगे ना, वहाँ तो आपको DX की जरूरत नहीं पड़ेगी, वहाँ पर आप पानी यूटिलाइज करो। DX का मतलब ये कि आप उसमें चला रहे हैं रेफ्रिजरेटर कॉइल, ये एक किट होती है जो कि कनेक्शन ब्रिज बनती है, मैं बार बार बात को ज़्यादा नहीं बढ़ाऊँगा, दो सिस्टम के बीच। अब सवाल ये है कि आपका ऑपरेशन क्या है, अगर आप टेक्सटाइल इंडस्ट्री में हैं और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में आपने काम कर रहे हैं, आप लुआ पे प्लांट पे काम कर रहे हैं या ऑटोकोर मशीन चला रहे हैं या ह्यूमिडिटी का चक्कर है और आपका ऑपरेशन जो है वो राउंड द क्लॉक 24/7 है, तो इतनी बड़ी कैपेसिटी के ऊपर DX सिस्टम पे नहीं जा सकते। उसकी रीज़न ये है अगेन पावर कंजम्पशन एंड ऑपरेशनल लोड एंड ऑन लॉन्ग टर्म कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करें तो प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल कॉस्ट, चिलर सिस्टम उसके मुकाबले में बेहतर रहता है, रोबस्ट टेक्नोलॉजी है, लॉन्ग टर्म टेक्नोलॉजी है, कंपेयर करें विद रिस्पेक्ट टू VRF और चिलर को, अगर आप 600 टन 500 टन पे जाना चाह रहे हैं 400 टन पे जाना चाह रहे हैं और रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आपको ह्यूमिडिटी कंट्रोल करनी है, सारी चीज़ें करनी है, 24/7 ऑपरेशन चलाना है, तो उसके लिए तो भाई चिलर ही मैं रेकमेंड करता हूँ। और VRF सिस्टम की डिज़ाइन लाइफ मैक्सिमम 8 साल 10 साल है, उसके बाद आपको रिप्लेस ही रिप्लेस करना है। कंपेयर करें चिलर साइड पर,
तो इट लॉस्ट लॉन्ग अबाउट अप्रोक्सीमेटली 15 ईयर्स टू 20 ईयर्स 18 ईयर्स ये एक एक, एक डिजाइन लाइफ है, प्रोडक्ट लाइफ की बात नहीं कर रहा, डिजाइन लाइफ की बात कर रहा। सो वहां पर आप फिर चिलर सिस्टम पर आप लगाएं, उसके बाद आप उसको रेक्टिफाई करें और इस तरह से आप चीज को आप चला सकते हैं। याद रखिए कि ये जो वीआरएफ सिस्टम है ये बहुत अच्छी और कामयाब टेक्नोलॉजी है, लेकिन इसकी सबसे अच्छी जो एप्लीकेशन है वो ज़्यादातर आपकी बिल्डिंग ऑफिसेस के अंदर और इसके अलावा आपके रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स में और हाई राइज बिल्डिंग में ये ज़्यादा कामयाब है। उसकी रीज़न ये है कि सर्टेन ऑपरेशंस पे सर्टेन टाइम पर आप इसमें एयर कंडीशनिंग को अपने यूज़र फ्रेंडली एंड से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं, खुद आप इसको मैनेज कर सकते हैं। लेकिन जहां पर आपकी रोबस्ट एनवायरनमेंट आ जाए और जहां पे क्रिटिकल ऑपरेशन आ जाए, याद रखें क्रिटिकल ऑपरेशंस हमेशा याद रखिएगा, जिस जगह पर क्रिटिक्स इन्वॉल्व हो जाएगी उस जगह पर जाके फिर आपने इस रिस्क को आपने मिटिगेट जो है वो चिल्ड वाटर सिस्टम से कर। आई होप कि मेरी बात आपको क्लियर हो गई। यस सर, समझ गया, थैंक यू वेरी मच सर। यू आर वेलकम। नाउ कमिंग टू दी एयर कंडीशनिंग एयर साइड साइकिल्स, फिर हम एयर साइड पर आते हैं। हमने पहले चिल्ड वाटर सिस्टम पे दो सिस्टम पढ़े, सेंट्रल सिस्टम और एयर सिस्टम, एयर कूल्ड सिस्टम। अभी हम एएचयूज़ एयर हैंडलिंग यूनिट्स की तरफ आ रहे हैं। एयर हैंडलिंग यूनिट्स में हमारे पास टिपिकल VI1 AHU जिसमें एक साइड से एयर पास हो रही है, दूसरी साइड पे आपकी फिल्टरेशन क्लास है, आखिर में आपके पास मोटर लगी हुई है। ये सक्शन मोटर है जो कि आगे वॉल्यूम कंट्रोल डैम्पर से डक कनेक्ट होती है और वो वहाँ से बाहर की और मिक्सिंग एयर से मुराद के फ्रेश एयर को इसमें मिक्स किया जा रहा होगा। अब आपकी एयर सर्कुलेट हो रही है, कुछ परसेंट इसके अंदर आपकी एयर की मिक्सिंग भी करवा रहे होंगे। उस एयर मिक्सिंग का मतलब ये है कि आपने एयर को जो है वो सिमुलेट रखना है कंसेक्टिवली कंटिन्यूसली। ये डिपेंड्स करते हैं मुख्तलिफ जगहों पे, मुख्तलिफ कंडीशंस होती हैं, फार्मा की डिफरेंट ग्रेड्स की हैं, अपनी टेक्सटाइल इंडस्ट्री की मुख्तलिफ है, फूड एरियाज की बड़ी डिफरेंट है। बट एयर कंडीशनिंग ऑन द एयर हैंडलिंग यूनिट का मतलब ही बुनियादी तौर पर यह होता है कि वो आपकी जो एयर होती है उसको कंजेक्टिवली सर्कुलेट करते हैं और सर्टेन एरियाज के अंदर जो है वो आपको विद मेंटेन टेम्परेचर, विद मेंटेन रिलेटिव ह्यूमिडिटी एंड इंडोर एयर क्वालिटी को मेंटेन करते हुए आपको एयर सप्लाई करते हैं। इंशाल्लाह बहुत डिटेल में लेवल टू के अंदर हम एयर हैंडलिंग यूनिट्स का टॉपिक जो है वो हम पढ़ेंगे और उसमें बहुत ब्रीफली हम इसको देखेंगे कि ये वर्क कैसे करते हैं, इसकी डिज़ाइनिंग के ऊपर हम थोड़ा बहुत जो होगा वो हम इसकी कुछ केस स्टडीज़ होंगी उसको डिस्कस करेंगे और क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं एयर हैंडलिंग यूनिट सिलेक्शंस में, क्यों इंपॉर्टेंट की जाती है, किन किन चीज़ों की वजह से हम एयर हैंडलिंग यूनिट्स के अंदर कॉस्ट की वजह से। अब डेफिनेटली बाज़ जगहों पे ऐसी कुछ सिचुएशन होती है कि 30-35 टन की कंडीशन बन जाती है, हम लोग 30-35 टन के और पता चलता है कि भाई हमारे कंपेरिजन में अगले की प्राइस से हम लोग तकरीबन 30-35% हाई होते हैं। उसमें डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, आपकी फिल्ट्रेशन क्लास होती है, आपको देखना होता है, आपको समझाना होता है क्लाइंट को, आपकी कॉइल साइजेस होती हैं, बहुत सारे मैटर्स होते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं एचयू के अंदर कि जिसके सिलेक्शन के अंदर आप फॉर जो है अपनी प्राइस को बड़ा रिड्यूस कर सकते हैं या बढ़ा सकते हैं। विन विन सिचुएशन बनाने के लिए सारी चीज़ें आपको करनी पड़ती हैं। नाउ कमिंग टूवर्ड्स दी साइकोमेट्रिक ड्रम्स, यही साइकोमेट्री जिसकी मैंने थोड़ी सी पहले ब्रीफिंग दी। तो साइकोमेट्री मैट्रिक, इट इज द प्रॉपर्टीज ऑफ द एयर जिसको आप स्टडी करते हैं, ठीक है। अब हवा की प्रॉपर्टीज क्या है, हवा की खासियतें क्या है, किसी भी चीज के बंदे की प्रॉपर्टी, बंदे की खासियत जो होती है वो उसके खिलाफ होता है, ठीक है ना। और हम प्रॉपर्टीज़ को स्टडी ऐसे करते हैं क्या चीज़ें होती हैं, क्यों होती हैं, तो उसके अंदर डेफिनेटली हवा जो है मुख्तलिफ, हम बचपन से पढ़ते हुए आए हैं
गैसेस होती हैं, देर आर वाटर पेपर्स, एडियाबेटिक प्रोसेस है, आइसोस्टेटिक प्रोसेस है, देर आर मेनी अदर प्रोसेस, ये सारी चीज़ें बेसिकली आपकी जो है वो इन टर्म्स ऑफ एयर, और एयर इज अ मैटर, मैटर से आपकी रिलेटेड, मैटर से कोरिलेट कर, जिसमें आप टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, प्रेशर, एंथैल्पी, स्पेसिफिक वॉल्यूम, ये सारी चीज़ें जो है ये इसकी खास प्रॉपर्टी है। सो साइकोमेट्रिक प्रॉपर्टीज में क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं, उसमें ड्राई बल्ब टेम्परेचर, वेट बल्ब टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी रेशियो, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ड्यू पॉइंट बुनियादी तौर पे जिसको आप अमूमन ये समझे कि शबनम पड़ती है सीधी इस्तेलाह में, उसको हम ड्यू पॉइंट कहते हैं, सेचुरेशन टेम्परेचर और स्पेसिफिक वॉल्यूम, वेपर प्रेशर, एंथैल्पी, ये सारी चीज़ें जो हैं वो साइकोमेट्रिक टर्म्स का हिस्सा है। यहाँ से अगर हम आते हैं तो फिर फंडामेंटल डेफिनेशन को मैंने डिफाइन किया है, बहुत ही इसको मैंने सिंपल और ब्रीफ, थोड़ा सिंपल और थोड़ा सा मैंने इसको ब्रीफ करके, ये मैंने खुद स्टेप बाय स्टेप इसको मैंने कहा कि ये हमने जब प्रेजेंटेशन है तो उसको पढ़ाने में भी आसानी हो कि ये क्या चीज़ है, क्यों है, कैसे हैं, क्यों, इसका मकसद क्या है। तो टेम्परेचर, ड्यू पॉइंट अचीव कैसे होता है, क्यों होता है और क्या मकसद है, इसको थोड़ा सा डिस्क्राइब करते हैं। इट इज द टेम्परेचर टू विच एयर मस्ट बी कूल्ड इन ऑर्डर टू रीच द रीच सेचुरेशन, और एट विच कंडेंसेशन ऑफ वाटर पेपर इन स्पेस बिगिंस फॉर अ गिवन स्टेट ऑफ ह्यूमिडिटी एंड प्रेशर। एक सर्टेन कंडीशंस पे आप एयर को प्रेशराइज करें, वो अपने सेचुरेटेड लेवल पर पहुंचने के बाद कंडेंस होना स्टार्ट हो जाती है। जब एयर को आप सर्टेन प्रेशर पे अपना वो जो है सेचुरेट हो जाए एयर और कंडेंस होना स्टार्ट हो जाए, तो वो वाटर ड्रॉपलेट में कन्वर्ट होती है, और वही वो बुनियादी पॉइंट होता है कि उस सर्टेन सेचुरेशन लेवल पे पहुंचने के बाद जब वो वाटर लेवल पे कन्वर्ट होती है या वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट होती है, उसको आप कहते हैं ड्यू पॉइंट, और उसकी बेसिस के ऊपर आप जो है वो कहते हैं कि भाई धुंध जम गई है। तो धुंध का मतलब यही है कि हवा में जब आप हवा अपनी स्टेट को चेंज कर रही होती है, ये डेफिनेटली हवा जो है वो अपनी स्टेट को चेंज कर रही होती है, एयर जो है वो गैसियस स्टेट से आपकी वाटर स्टेट के अंदर कन्वर्ट हो रही है, यही मैटर का यही कॉन्सेप्ट है कि मैटर में आपका ये होता है कि एक स्टेट से दूसरी स्टेट की तरफ जो कन्वर्ट होने का जो कॉन्सेप्ट होता है वो मैटर होता है, ठीक है। सो दिस इज कॉल्ड द ड्यू पॉइंट। नाउ रिलेटिव ह्यूमिडिटी, थर्मल रेजिस्टेंस, ड्यू पॉइंट, सेचुरेशन टेम्परेचर, ये अगेन फिर रिपीट हो गई है, ये सारी बेसिक्स ऑफ फंडामेंटल डेफिनेशंस हैं। आई विल शेयर ऑल दिस स्लाइड विद यू, आप इसको रिव्यू कर सकते हैं, आप इसको देख सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं इनफैक्ट, और इसके हवाले से कोई क्वेश्चन आपका होता है तो खैर आप ऑन ग्राउंड मुझसे ग्रुप में भी डायरेक्टली पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह उल अजीज जैसे ही फ्री होऊंगा तो उसके ऊपर आपको रिस्पांस भी कर दूंगा, बट दे आर वेरी स्पेसिफिक डेफिनेशन, यू ऑल केम फ्रॉम द वेरी टिपिकल टेक्निकल बैकग्राउंड, इंशाल्लाह उल अजीज ये हम लोग अपने सॉफ्टवेयर सिलेक्शन में भी जब हमारे पास सारी चीज़ें आ रही होंगी तो फिर उसको आप बेहतर तरीके से इसको अंडरस्टैंड कर रहे होंगे। नाउ लेट्स गो अहेड। अच्छा, ये चार्ट जो है इसमें आपने इस पोर्शन को सेंसिबल हीट, लेटेंट हीट, इसको रहने देना है आपने, ये आपने अपने पास कहीं आप प्रिंट कर लें, भले ही आप ये पूरी स्लाइड ये वाला पेज प्रिंट कर लीजिएगा और ये अपने पास आप रिकॉर्ड में भी रख लें। इसका आगे हम देखेंगे कि वन जो बीटी एक बंदे की जो कंजम्पशन है, हीटिंग कंजम्पशन है, अगर वो रेस्ट कंडीशन में है तो वो 400 BTUs कंज्यूम कर रहा है। ये आपकी कूलिंग लोड जब निकाल रहे होते हैं तो उस टाइम पे हमें इस चीज़ का बड़ा काम आता है कि भाई कोई बंदा है लाइट बेंच वर्क पे कितना वो हीट निकालेगा, वॉकिंग पे कितनी हीट निकालेगा, मॉडरेट डांसिंग कर रहा होगा कितनी हीट निकालेगा स्लोली है, तो ये ह्यूमन की मुख्तलिफ कंडीशंस हैं जिसके ऊपर वो अपनी हीट एमिशन कर रहा होता है।
अब 1 टन ऑफ रेफ्रिजरेशन के अंदर अप्रोक्सीमेटली आपका जो एग्जैक्ट होता है वो 12,000 BTU होता है। अगर आप 12,000 BTU या 24,000 BTU किसी जगह पर देख रहे हैं, 48,000 BTU देख रहे हैं, तो आपने सिंपल उसको 12,000 BTU से डिवाइड करना है तो आपको उसकी कैपेसिटी निकलेगी, राइट। इसी तरीके से अगर आपके पास नंबर ऑफ पीपल है, एक हॉल के अंदर 100 लोगों की गुंजाइश है और वो काम कर रहे हैं, बीटीयूज वो जनरेट कर रहे हैं। मैंने बताया कि 1 टन 12,000 BTU के बराबर है। उसका मतलब है कि उन 100 लोगों की जो कूलिंग लोड कैपेसिटी है वो है 4 टन। ये आगे इंशाल्लाह जब हैप कॉम कर रहे होंगे तो उसके अंदर ये बहुत ज्यादा काम आ रही होगी, तो इसको आप अपने पास निकाल के रख लें, पता भी चलेगा आपको सामने जब चीज होगी, पढ़ने में भी आसानी होगी। और इस तरह की कोई और मेरे पास ऑक्यूपेंसी हीटिंग इन वैल्यूज एशर स्टैंडर्ड्स के हवाले से मुझे कोई चीज़ मिलती है तो इंशाल्लाह वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, राइट। पार्टीशन जोन्स, ये सारी चीजें क्या हैं इसको भी बड़ी डिटेल में हम देखेंगे कि व्हाट इट इज। नाउ 80% इज वॉलियर एंड 20% इज विंडो ग्लेजिंग। यहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ये पॉइंट्स आगे काम आएंगे अगली इस प्रेजेंटेशन को जब हम हैप को शुरुआत करेंगे तो हैप में बहुत काम आएगा। लेट से के 100 फिट का अगर हम 20% लेते हैं, ठीक है। यहां पर लिखा हुआ है कि नोट 80% इज वॉल एरिया एंड 20% इज विंडो ग्लेजिंग। यहाँ पर इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये हमने बुनियादी तौर पे इसको इस वजह इस तरह से कैलकुलेट करना होता है, ये अभी हम जब हैप के अंदर हम कर रहे होंगे और जब हम लोग ऑटोकैड की ड्राइंग निकालेंगे तो हमारे पास एक तो हम लोग पूरी कैलकुलेशन ऑटोकैड की ड्राइंग से कैलकुलेट कर रहे होंगे डायमेंशन से। लेट्स से कि किसी जगह पर आप कहीं ऐसी साइट पर हैं कि आपके पास कोई डायमेंशन आपके पास प्रॉपर नहीं है और आपके पास उस जगह की ड्राइंग भी नहीं है, ऐसी कंडीशंस आ सकती हैं और आप वहाँ पर एस्टीमेट करने गए हैं कि भाई मैंने इस जगह का जो है वो वॉल का एरिया मेरे पास इतना है कैलकुलेट कर लिया है, विंडो की मुझे सही से कैलकुलेशन समझ में नहीं आ रही, या क्लाइंट ने आपको बता दिया कि इतने बाय इतने की वॉल है, ठीक है, और मेरे पास आपने उससे कहा कि भाई खिड़की का साइज क्या है, खिड़की को कौन सा किस तरह की है, हाइट कितनी, लंबाई कितनी है उसकी, अगर फॉर एग्जांपल आपको वो सारी चीजें क्लियर नहीं होती, आपको वो पता नहीं चल रहा होता है या इस तरह की कोई चीज एक्स वाई जेड कोई भी सिनेरियोस होता है तो उसका एक थंब रूल होता है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपने वो थंब रूल ही अप्लाई करना है, बेहतर ये होता है कि आपको पूरी उसका आइडिया हो, ऑन साइड आपको पता हो, आपको ग्लास का अंदाज़ा हो, दीवारों का अंदाज़ा हो, क्योंकि इसके यू फैक्टर्स होते हैं, ये बड़ी अहमियत के हामिल होते हैं। सो वहाँ पर आपने यही करना है कि 20% टोटल स्क्वायर फिट का ले लेना है, वो जो 20% होगा वो आपकी कैलकुलेशन का हिस्सा होगा, उसको आप अपनी हीटिंग वैल्यू में लेते हैं। तो
जितनी भी आपकी पूरी वॉल है उस वॉल का 20% जो है वो आपकी क्या घेरती है, खिड़की घेरती है। अगर आप एक्चुअल भी कैलकुलेशन कर लें तो 20% किसी भी घर में अगर खिड़कियां लगी हुई होंगी तो तकरीबन 18 से 20% मैक्सिमम जो होता है वो 20% होता है, एक स्टैंडर्ड होता है। कंस्ट्रक्शन के अंदर भी ये होता है कि मेरी दीवार का 20% हिस्सा जो है वो मेरी खिड़की घेरेगी, उस खिड़की को भी आप इंक्लूड करते हैं। दीवार की हीट अलग है, खिड़की में हीट अलग है। उसकी रीज़न ये है कि दीवार की जो इंडो से हीट आ रही है उसका यू फैक्टर अलग होता है, खिड़की जो लगी हुई है उसके जो शीशे से जो हीट निकल के पास हो रही है उसका यू फैक्टर अलग होता है। ये तमाम फैक्टर्स को आप एड ऑन करते हुए अपनी आप कूलिंग लोड कैलकुलेशन में इस्तेमाल कर रहे होते हैं। और ये कैसे करेंगे हम, ये हम इंशाल्लाह अज़ीज़ हैप के अंदर हम देखेंगे। ये जो सामने एग्जाम्पल लोड कैलकुलेशन है, ये एग्जाम्पल लोड कैलकुलेशन एक मैनुअल कैलकुलेशन का मेथड है जिसमें बहुत ही आप समझे कि इसमें आप अप्रॉक्सीमेटली क्या नाम है टाइम टेकिंग है, लेकिन ये है कि इस मेथड के थ्रू आप एक्सेल के ऊपर अपना पूरा आप जो है वो लोड कैलकुलेशन कर सकते हैं। जब ये सॉफ्टवेयर्स नहीं थे, जब ये सॉफ्टवेयर्स की बेसिस नहीं बनी हुई थी, तो पहले इसी तरह से कैलकुलेशन होती थी। कंसल्टेंट्स जो हैं वो इसी के ऊपर काम कर रहे होते थे, सेंसिबल हीट निकालनी है, स्पेस लोड निकालना है, वेंटिलेशन निकालनी है, लाइट्स का फिक्सर्स निकालना है, पीपल लोड निकालना है। पीपल लोड के लिए मैंने आपको पीछे दिखाया चार्ट, ये उसी चार्ट से कैलकुलेटेड है, ठीक है। रेडिएशन कंडक्शंस, वॉल्स के BTUs, रूफ का BTU, ये सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद टोटल BTUs निकालने हैं। टोटल तकरीबन एट दी एंड 11,435 BTUs हमारे सामने आ रहे हैं। एक एग्जाम्पल है, इस 11,435 BTUs का मतलब ये है, मैंने आपको बताया कि 1 ton इज इक्वल टू 12,000 BTUs, तकरीबन 0.95 ton है। अगर इसको राउंड ऑफ करें तो 1 ton का जो लोड है वो इस एक रूम का जो लोड कैलकुलेशन है वो 1 ton है। इसके अंदर आप 1 ton का स्प्लिट यूनिट लगा सकते हैं, ठीक है। ये उससे रिलेटेड आपकी समरी शीट है। ओके अब लाइट्स के ऊपर अगर आते हैं तो याद रखें कि हम लोग इसके भी हमारा थंब रूल है, जब हम इंशाल्लाह अज़ीज़ हैप के ऊपर आएंगे हम सॉफ्टवेयर पे, बाकी डिटेल्स में बाद में जाएंगे, लेकिन हमारे कुछ फिक्स्चर्स होंगे, उन फिक्स्चर्स को हम जो हैं यहाँ पर ये स्टैंडर्ड्स होते हैं पर फिट स्क्वायर के हिसाब से हम ले रहे होंगे, और किस किस चीज़ को हम लोग सेलेक्ट कर रहे होंगे, रेक्सिस अनवेंटेड, फिर उसके बाद ब्लास्ट मल्टीप्लायर। ब्लास्ट मल्टीप्लायर बेसिकली, अब इस लाइट्स फिक्स्चर को समझाने के लिए मैं आपको ये समझा दूँ कि ब्लास्ट मल्टीप्लायर होता क्या है। जिस स्पेसिफिक वैल्यू पे आपकी हीट इवॉल्व हो रही होती है बल्ब से, या आपके एलईडी बल्ब से, या आपकी येलो बल्ब से, या आपकी लाइट से, या आपकी ट्यूबलाइट से, और जो हीट रिक्वायर्ड होती है जिस पर्टिकुलर वैल्यू के ऊपर, वो आपका कहलाता है ब्लास्ट फैक्टर। जितनी इंटेंसिटी जिस स्पेसिफिक कर रहा होता है आप, उसको कहते हैं आप ब्लास्ट फैक्टर देते हैं। और स्प्रेड है एशरे का, जिसके अंदर आप हैप सिलेक्शन सॉफ्टवेयर के अंदर हम लोग ले रहे होंगे। अच्छा, ये ब्लास्ट फैक्टर के बारे में काइंडली दोबारा बता दें जी।
बुनियादी तौर पे जब आप लाइट लाइट तो हम सामने हो गई है शुगर ये एक समझे प्राइस एक स्टैंडर्ड है। स्टैंडर्ड से मुराद ये है कि एक खास चीज को मान लेना कि आज से भाई ये चीज है, तो इस हवाले से इसकी पर्टिकुलर वैल्यू वन है, वन कहलाती है, जिसको स्टैंडर्ड मान लिया गया था कि इस पर्टिकुलर वैल्यू पे ये हीट इवॉल्व करेगा, उसको कहते हैं ब्लास्ट फैक्टर, जिसके ऊपर आपको लाइट जो है वो आपको हिट डाउन कर रही होती है और आपको फिर रोशनी नजर आ रही होती है। सो द प्राइमरी सोर्स ऑफ हीट फ्रॉम लाइटिंग कम्स फ्रॉम लाइट इमिटिंग एलिमेंट्स। कैलकुलेशन ऑफ दिस लोड कंपोनेंट इज नॉट स्ट्रेट फॉरवर्ड। The rate of heat gain at any given moment can be quite different from the heat equivalent of power supplied instantly to those light. कहने का मकसद ये कि 25 वॉट, 26 वॉट, 60 वॉट, 70 वॉट, 100 वॉट, हर एक की जो हीट गेन होती है वो डिफरेंट होती है, इसी वजह से उनकी इलेक्ट्रिक कंजम्पशन होती है वो डिफरेंट होती है, वो एक सर्टेन अब ये हम इलेक्ट्रिकल साइड पर नहीं जाना चाह रहे कि हम उसको इतनी डिटेल में हम जाएंगे कि व्हाट इज द बैकग्राउंड बिहाइंड इट, मगर हर एक की जो हीट रेजिस्टिविटी होती है वो दे आर डिफरेंट, ठीक है। सो उनके सर्टेन स्टैंडर्ड्स होंगे, हम इंशाल्लाह लजीज इस जब सॉफ्टवेयर कर रहे होंगे तो उस स्टैंडर्ड को हम लोग थंब रूल के ऊपर काम कर रहे होंगे और अपने कूलिंग लोड के अंदर उसको कैलकुलेट कर रहे होंगे, उस कैलकुलेशन को हम लोग एड ऑन कर रहे होंगे। अच्छा, यहाँ पर हमारे पास सर्टेन कुछ जिसको हम कहें कि यूनिट्स हैं हमारे पास, व्हाट इज डब्ल्यू इज वॉट्स, वॉट इनपुट फ्रॉम इलेक्ट्रिकल लाइटिंग प्लानिंग और लाइट लॉन्ग, वॉटेज इज द इनपुट ऑफ द इलेक्ट्रिकल इनपुट है, एफ यू टी इज द लाइटिंग यूज फैक्टर, ये 0.7 से लेकर 0.9 या 1 के बीच में हम लोग यूज करते हैं, जिसको हम ब्लास्ट फैक्टर भी कहते हैं, एंड एफ एस ए इज इनफैक्ट इट इज ए ब्लास्ट फैक्टर, ये भी आपका 0.7, 1.2, 1 के बीच में आपको वैल्यू ले रहे होते हैं 1। सी एल एफ इज कूलिंग लोड फैक्टर पर आवर और एक्यूपेंसी, C1997 एशरे फंडामेंटल्स, ये वो डिटेल्स हैं, इसको हम जब सॉफ्टवेयर पे कर रहे होंगे तो ये हमारे पास ना या वहाँ पे सामने आ रही होंगी, मगर ये है कि वहाँ पर हम सिर्फ स्टैंडर्ड्स के ऊपर हैं और ये एक बड़ी समझे कि अगर आपने मैनुअली कोई चीज़ कैलकुलेट करनी है, किसी चीज़ को मैनुअल कैलकुलेशन करने के लिए यूटिलाइज करना है कि आपने इसकी हीटिंग वैल्यू निकालनी है, तब जाके आप इसको यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन हमारे सामने जब स्टैंडर्ड मौजूद हैं, स्टैंडर्ड्स हमारे सामने हैं, हमारे पास एचपी की अगर गाइडलाइंस हैं और सारी चीज़ें बुक हैं, तो हम उनको भी रिव्यू करके उसी चीज़ को हम फॉलो कर रहे होते हैं, क्योंकि ये उसी चीज़ से वहीं से ये एक्सट्रैक्ट हुई हुई, आपके जो डिटेल्स हैं ये वहाँ से एक्सट्रैक्ट हुई हुई है। सो इस डिटेल को हम इतना वो नहीं जाएंगे, बट ये कि हम इसकी सी एल एफ वैल्यू जिसकी मैं आपको बता रहा था कि वन, इस वन वैल्यू को हम वहाँ पे यूज कर रहे हैं, जब हम इसको यूज करेंगे तो इंशाल्लाह लजीज ये आपको क्लियर हो जाएगी। नाउ कमिंग टुवर्ड्स द साइकोमेट्रिक चार्ट। अच्छा, साइकोमेट्रिक चार्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ड्राई बल्ब टेम्परेचर, वेट बल्ब टेम्परेचर, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ड्यू पॉइंट और ह्यूमिडिटी रेशियो। इन सारी चीज़ों को हमने थोड़ा सा पीछे पढ़ा भी, कुछ आपको ये प्रेजेंटेशन इंशाल्लाह लजीज शेयर भी हो जाएगी। तो ये इसको हम देख लेते हैं कि ड्राई बल्ब टेम्परेचर चार्ट पे वेट बल्ब टेम्परेचर, आरएच, ड्यू पॉइंट और ह्यूमिडिटी रेशियो जो है वो कैसे उसको शो कर रहे हैं ऑन चार्ट। अच्छा, यहाँ पर ये बेसिकली
असल में ये जो इसमें कलरफुल स्लाइड्स नजर आ रही हैं लाइन, ये प्ले होती थी, आई डोंट नो ये प्ले क्यों नहीं हो रही है, इसको जरा चेक करता हूँ फिर मैं इसको आपको ऐसे ही मैं बता दूंगा बड़ी। सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट ये चीज़ देख लें कि आपने इसको ऐसे अंडरस्टैंड करें कि आपका एक्स एक्सिस है, दिस इज योर एक्स एक्सिस एंड दिस इज वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस पे आपका है ड्राइबल टेम्परेचर और वाई एक्सिस पे आपका है ह्यूमिडिटी रेशियो। लेट सी कि आपका डायबल टेम्परेचर व्हाट इज इट, इट इज बिटवीन 90 and 195 फारेनहाइट। इस 95 फारेनहाइट को हम कन्वर्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन जरा देख लेते हैं इसको। degree centigrade This diaphragm temperature is your atmospheric temperature, ठीक है? हमने 95 डिग्री सेंटीग्रेड से एटमोसफेयर टेम्परेचर पे एक लाइन ड्रॉप की, ठीक है? Here it is. एक मिनट में जरा इसको ना चेंज लेआउट। चलो इसको ऐसे छोड़ देते हैं, मैं प्रेजेंटेशन में देखता हूँ क्या कुछ। ओके लीव इट, मैं कलरफुल एरो देखना चाह रहा था बट एनी हाउ आपने एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर या ड्राइबल टेम्परेचर को आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप की, ठीक है? अब यू वांट टू फाइंड आउट कि यहाँ पे वेट बल्ब टेम्परेचर जो है वो क्या फॉल कर रहा है इस टाइम पे। वेट बल्ब टेम्परेचर इट इज 70 डिग्री फारेनहाइट। ये वेट बल्ब की बेसिकली टोटल लाइन जा रही है यहाँ पे। हम देख लेते हैं कि 70 डिग्री हमें कितना पड़ रहा है। इट इज 21.11 व्हिच इज वेरी लो फॉर कराची। इट इज आई थिंक 85 और 86 डिग्री, ठीक है? अब विद रिस्पेक्ट टू कराची हमें इसका वेट बल्ब टेम्परेचर तो कराची के हिसाब से देखना होगा, लेकिन खैर ये हमें ऑलरेडी स्टैंडर्ड एक बुक से निकाला हुआ ये साइकोमेट्रिक चार्ट पिक्चर है, तो हमने इसे पर यहाँ से क्रॉस लाइन ले ली विद रिस्पेक्ट टू द पॉइंट, ठीक है? यहाँ से हमें पॉइंट जनरेट कर दिया। इस पॉइंट के साथ
जो हमारा पैराबोलिक कर्व है, दिस इज द रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ठीक है, आरएच निकालने के लिए कि हमें इस चार्ट के थ्रू कैसे कैलकुलेट करनी है। उसके लिए हमने इस पॉइंट पे यहाँ से यहाँ तक, इस एज से लेकर इस एज तक हमने इसकी आरएच निकाली। सो वी फाइंड आउट कि यहाँ पर हमारी जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वो है 30% ऑन दिस वेट बल्ब एंड ऑन दिस ड्राई बल्ब टेम्परेचर। और ऑब्वियसली जब हमारे पास ये कैलकुलेट हो जाएगा तो हमारे पास ह्यूमिडिटी रेशियो जो है वो और ड्यू पॉइंट जो है वो, ये दोनों चीज़ें वी कैन फाइंड इट आउट। अगर हम इसको यहाँ से ड्रॉप करेंगे और इसको नीचे फाइंड आउट करेंगे तो ये 57 to 58 डिग्री सी इज आवर ड्यू पॉइंट। ये एक जनरल टर्म है साइकोमेट्री की, एक चार्ट है, इस चार्ट के थ्रू आप जो हैं अपनी आराम से इजीली अपना ड्राइवल टेम्परेचर, वेडल टेम्परेचर, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ड्यू पॉइंट, ह्यूमिडिटी रेशियो वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। और इसी साइकोमेट्रिक चार्ट की जितनी भी ये कैलकुलेशन है ये बेस कर रही होती है आपके एशरे की गाइडलाइंस के ऊपर और एशरे के स्टैंडर्ड्स के ऊपर। ये एक मैनुअल मेथड है, तरीका है, जिसकी बेसिस पर आप आराम से अपनी ये तमाम वैल्यूज को कैलकुलेट कर सकते हैं। ऑल्दो ये आपको आपकी नॉलेज के लिए है, आप इससे अपनी नॉलेज गेन के लिए इसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं कि आपको पता होना चाहिए कि आप साइकोमेट्रिक चार्ट आपके सामने आ गया है, भाई मुझे इस ड्राई बल्ब पे मुझे याद नहीं है या मैंने इसका अपना ड्यू पॉइंट निकालना चाह रहा हूँ, कहीं आपको काम आ सकता है किसी भी डिजाइनिंग में। इनफैक्ट यहाँ पे हमारे अनफॉर्चुनेट थोड़ा ये है कि पाकिस्तान के अंदर जितने काम इस टाइम पे हो रहे हैं सारे सॉफ्टवेयर बेसिस के ऊपर हो रहे हैं। मैनुअली तो इस टाइम पे आप समझिए कि 10% भी काम नहीं हो रहे। आज से 25 साल, 30 साल पहले, 35 साल पहले जब ये सॉफ्टवेयर नहीं थे तो हम इतनी डिटेल्स में उस टाइम पे जा रहे थे। अब तो एयर हैंडलिंग यूनिट सिलेक्शन के ऊपर भी जब आपके सॉफ्टवेयर आते हैं, सिलेक्ट होते हैं, तो उसके साथ उनके ऑनलाइन साइकोमेट्रिक के सॉफ्टवेयर भी होते हैं, अवेलेबल होते हैं, जिसपे आप अपनी ये जब ये जैसे हमने इसको मैनुअली ये कैलकुलेट किया है या ये पिक्चर हमने एक्सट्रैक्ट की हुई है एक ऑलरेडी, आई वॉज थिंकिंग कि ये प्ले होगी बट ये कि ये पिक्चर ही है। सो उसके अंदर आप ये वैल्यूज इसमें से 2, 4 या 5 जो भी वैल्यूज डालेंगे ऑटोमेटिकली एरो जो है वो अपने पर्टिकुलर पॉइंट पे आके ऑटोमेटिक लाइंस जो है वो आपको क्रिएट करके आपको सारी 2 से 3 वैल्यूज आप डालेंगे, ड्राई बल्ब टेम्परेचर, वेट बल्ब टेम्परेचर, ये 2 टेम्परेचर डालते हैं, बाकी सारी जितनी वैल्यूज होती हैं वो सारी वैल्यूज आपकी जो है वो साइकोमेट्रिक सॉफ्टवेयर के ऊपर आपको मिल जाती है। अच्छा, मैं देखूंगा कि अगर मुझे ये साइकोमेट्रिक सॉफ्टवेयर ऑनलाइन मिल गया या किसी से मिल गया तो मैं डेफिनेटली इस चीज़ को हम लोग प्रैक्टिकल करके भी देख लेंगे सॉफ्टवेयर के ऊपर। और अच्छी बात है कि हमारे पास जब वो सॉफ्टवेयर आ जाएगा तो फिर सॉफ्टवेयर के थ्रू आपके साथ वो सॉफ्टवेयर शेयर हो जाएगा, लेकिन मैं इसका वादा नहीं करूंगा क्योंकि हमारा मेन कोर्स जो है वो सिर्फ आवर्ली एनालिसिस प्रोग्राम के ऊपर ही है, तो आवर्ली एनालिसिस प्रोग्राम में हमें इस चीज़ की जरूरत ही पड़ेगी, हम वहाँ पर जस्ट रिलेटेड होंगे विद रिस्पेक्ट टू आवर कूलिंग लोड कैलकुलेशन, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो कि आपको अदर एंड डिजाइन पर इंटीग्रल पार्ट है एयर साइड के ऊपर, आपको जब सिलेक्शंस के ऊपर जब जा रहे होते हैं एचयूज वगैरह की या आप डक्ट के ऊपर काम कर रहे होते हैं, आपको सारी चीज़ों पर काम करना होता है, तब जाके आप इसको इन डेप्थ पे आप इसको यूटिलाइज कर रहे होते हैं, ठीक है। सो फॉर टूडेज सेशन हम इसको, आज का हमारा जो मेन जो है कोर्स उसको हम यहाँ तक हम इसको स्टॉप कर रहे हैं, अभी यहाँ तक इस चीज़ को रोक रहे हैं। हमने इन डिटेल हमने साइकोमेट्रिक टर्म्स के हवाले से जोन साइजिंग, पार्टीशंस और थोड़ी बहुत हमने कूलिंग लोड्स की जो जेनेरिक जिसको कहते हैं कि हमने मैनुअल अंडरस्टैंडिंग उसकी किस तरीके से हमारे थंब रूल्स को हम लोग कैसे यूटिलाइज कर रहे होंगे उस सॉफ्टवेयर के ऊपर हम लोग जब काम कर रहे होंगे इन डिटेल, तो उसको हम प्रैक्टिस में जब लेकर आएंगे तो इंशाल्लाह ये आपको भी काफ़ी बेनिफिट कर रही होगी, ठीक है। तो हम लोग इस चीज़ को आगे लेके चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट सेशन से पहले मेरा थोड़ा सा आप लोगों को ये कहना होगा कि आप लोग अपने पास जो है वो हैप 4.9 उस सॉफ्टवेयर आप लोग इस्तेमाल कर लें, अपने पास इंस्टॉल कर लें अपने सिस्टम्स के ऊपर, क्योंकि नेक्स्ट क्लास हमारी एक होगी इसकी फिर प्रेजेंटेशन की, जिसके अंदर हमारी कोशिश होगी कि लोड कैलकुलेशंस की जो बेसिक्स हैं
इस कॉन्सेप्ट को हम लोग क्लियर कर लें कि क्या चीज़ें पार्टीशंस क्या हैं, जोन्स क्या हैं, पीपल्स फिक्स्चर्स, इन सारी चीज़ों को हम लोग थोड़ा सा देख लेंगे। और ये अगेन दिस इज मेजर स्टैंडर्ड्स जो होंगे वो हम थोड़ा सा उसको पढ़ लेंगे। कूलिंग लोड के जो प्रिंसिपल्स हैं वो क्या चीज़ हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन, एक्सटर्नल इंटरनल लोड फैक्टर्स, ये सारी चीज़ें हम जब देख लेंगे तो फिर उसके बाद हम प्रैक्टिकली सॉफ्टवेयर के ऊपर भी आ जाएंगे और सॉफ्टवेयर को यूटिलाइज करते हुए हम लोग अपनी कैलकुलेशन इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देंगे। सो दैट्स ऑल फॉर द टुडेज सेशन, के आज का हमारे सेशन यहाँ पर करने जा रहे हैं जी। और मेरी प्लीज बात सुनिएगा, अब ये रही इसमें ये चीज़ होगी कि आप लोग नेक्स्ट क्लास में आप लोग अब बस हमारा जो वैसे नेक्स्ट क्लास एक और प्रेजेंटेशन सेशन होनी है जैसे मैंने अभी आपको बताया है, लेकिन उससे पहले आप लोग अपने पास सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लीजिएगा। अच्छा, सॉफ्टवेयर जो है वो आपके पास जो है वो 3D राशिद जो है वो आपके साथ शेयर कर लेंगे, ठीक है। है 4.9 में आपने पहले ई कैट, ये 1 और 2 है, जाहिर सी बात है जो 1 है उसको पहले आप चलाएंगे, फिर उसके बाद आपने 2 को चलाना है, आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। ड्राइंग्स का ये जो लेआउट है ये भी आपके साथ जो है वो राशिद आपके साथ शेयर कर लेंगे। तो इस चीज़ को आप लोग ज़रा पहले से करके रख लीजिएगा ताकि हम जब 1 पेज पर आएँ और सॉफ्टवेयर सिलेक्शन के ऊपर काम करना स्टार्ट करें तो हम लोग बहुत आसानी से इसको कर सकें। ओके जी हसन अली, आप कुछ कह रहे थे प्लीज़। सर अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर, काइंडली जो मिस्टर राशिद हैं उनको आप रिक्वेस्ट कर दें कि हमें थोड़ी सी इसमें हेल्प कर दें कि किस तरह से ये सॉफ्टवेयर बेसिकली इंस्टॉल होगा, क्योंकि सर हमने ट्राई किया था एंड देयर वर सम एरर्स जिसकी वजह से ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो नहीं पा रहा हमारे सिस्टम में ना। आपने क्या किया है, इंस्टॉलेशन इसकी की है इस सॉफ्टवेयर की या सर बेसिकली इसमें जो आप लोगों ने फाइल दी थी तो उसको जो है दोनों फाइल्स को इंस्टॉल करके फिर उसके जो फोल्डर्स बेसिकली एक्सट्रैक्ट करने के बाद फोल्डर्स देखे तो उसके अंदर इंस्टॉलिंग का प्रोसेस जो इंस्टॉलिंग की जो फाइल है सर वो कहीं से अवेलेबल नहीं मिल रही हमें, वो सही है नहीं है। आपको देखें पहले ये बताएं, ये देख रहे हैं अभी मैं सिर्फ हसन अली से मुखातिब नहीं हूँ, मैं पूरी क्लास से मुखातिब हूँ। आपको ये है 4.9 इस पे हसन अली आपकी मैं आवाज सुनना चाहूंगा। जी जी सर, ये वाला फोल्डर मिले? जी मिल गया सर। आप के पास ये 3 अंदर फाइल्स उसमें मौजूद थी? जी सर थी। आपने पहला काम, मैं कोशिश करता हूं अभी आपको इंस्टॉल करा के दिखाऊं क्योंकि उसकी इंस्टॉलेशन होनी कैसे जी, लेकिन उसके लिए पहले मुझे अपने पास से सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल करना होगा। इट वुड बी ग्रेट सर। Programs and features.
Is it clear, please? Yes, sir. Okay, class. Next class, as discussed. Okay, sir. So nice of you.